सूबाई वजीर एक्साइज एंड टैक्सेशन हाजी रहमत खालिक ने कहा है कि माइनिंग एंड मिनरल्स एक्ट का मसवदा अभी हमें मौसूल नहीं हुआ। मसवदा मिलने के बाद इसको तफसील से पढ़ेंगे, मसवदे को आवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक बनाएंगे। हम अपने आवाम से वादा करते हैं कि कम अज़ कम हम आवाम के मफादात का सौदा नहीं करेंगे, वो काम करेंगे जिससे आवाम को कोई ना कोई फ़ायदा हो। GB हाउस इस्लामाबाद में KPN से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि इस बात में कोई मज़े का नहीं है कि मादनियात का बिल कहीं और से बनकर आया है। बिल का ड्राफ्ट जब हमें मिलेगा तो हम इसको पढ़कर इसमें कोई गलती है तो उसको दुरुस्त करेंगे और बिल को अवाम दोस्त बनाएंगे। उन्होंने कहा कि मादनियात के बिल पर शोर वो लोग कर रहे हैं जो पहाड़ों और मादनियात पर कब्जा करना चाहते हैं। हम उनको कब्जा करने नहीं देंगे। हम पहाड़ों और मादनियात का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत में करेंगे और इन पहाड़ों और मादनियात का फ़ायदा अवाम को पहुँचाएंगे। उन्होंने कहा कि जब बिल का मसवदा हमें मिला ही नहीं है तो हम इसको मीडिया के साथ कैसे शेयर किया जाता। जब हमारे पास कोई कागज़ आएगा तो हम इस पर तबसरा करेंगे और उसको सहाफ़ियों के साथ शेयर भी करेंगे।